अच्छे दोस्त थे उसे डाउट हुआ कि प्यार हो गया करती वो भी थी मगर बस वह एना कि लड़के से पहला बुलवाना चाहती थी अर्ज किया है गौर फर्माईए का कैसे बताएं तुम्हें हर बात यहीं कैसे बताएं तुम्हें हर बात यहीं लवजों में बयां होते नहीं जजबात कहीं क्या करोगे जानकर ऐसे एरे गएरे आशिक तो हम भी नहीं है वैसे महुबबत हो तो सच्चे दिल से निभाना फिर बेशक गलती तुम्हारी हो तो ना मेरा लगाना थैंक यू तो ये बात 6th Feb की है, जिस दिन ये शेर लिखा था, 7th Feb को रोजडे होता है, उसने मुझे गुलाब का फूल दिया था फिर वो तितलियां उड़ी जो पेट में नजाने क्या ही हो गया, उस वक्त तो मानो सबको जन्नत ही हो गया तो जो प्यार में शर्माना होता है न, वो भी गजब होता है, जब उसे देखने पर भी शरम आए, तो तब ये लिखा कि देखना पाऊं सूरज की रोशनी की तरह तुम्हें, आओ पास आकर बैठो कभी, चांद सितारों की छाओं में, कि उस दिन हम भी बताएंगे तुम्हे कि उस दिन हम भी बताएंगे तुम्हें कैसी लगती है रोशनी अंधेरे और चाओं में, तो मैंने ये का कि तुम्हें मैं मिल गया, ये बात तो सच्ची है कि किस्मत तुम्हारी अच्छी है, लिखा कि मत करना उन्हें नजर अंदाज, जो बदल लेते हैं तुम्हारे मिलते नहीं ऐसे लोग आसपास, मगर बात तो ये सच्ची है कि किस्मत तुम्हारी अच्छी है, फिर क्या हुआ सुनो जरा की, बातों बातों में जस बात कह गए, नजाने उस रात वो क्या बात कह गए, जो खत लिखा था उस शाम मैंने, भेजने से पहले ही जाम मेरे नाम कह गए, जब जाम मेरे नाम ही कह गए तो हम गम को जाम का सहारा देते रहे, हम भूले ही थे, वो फिर गुमनाम इशारा देते रहे, पर हाँ, आँखों में महबत जरूर देखी थी, पहले तो अब का पता नहीं, तो अर्ज किया है, हम उनकी आँखें पड़ा करते थे, वो जुबा की बाते हम आँखों से किया करते थे, हम उनकी आँखें पड़ा करते थे, वो हम से महबत किया करते थे, फिर यूफेरी उन्होंने नजरें हम से, ऐसी महबत तो हम सिर्फ किताबों में पड़ा करते थे, थैंक यू, जिन्दगी में जुकना भी जरूरी है, अपने मैं इतनी इगो मत लाना कि आप किसी रिष्टे को बचाने के लिए अपनी जुको ना कभी इगो के लिए तो दो लाइन इस पर हैं कि जुक जाना अगर जुकना भी पड़े किसी रिष्टे को बचाने के लिए जुक जाना अगर जुकना भी पड़े किसी रिष्टे को बचाने के लिए जरा पूछ कर तो देखो उस शक्स से जो तरसा है किसी रिष्टे को पाने के लिए तो फिर याद आया मुझे वो गुलाब का फूल जो साथ फेबरिरी को मिला था तो कहा है कि वो गुलाब देकर गुलाब बन जाएंगे जरा देखकर पकड़ना तुम्हें शायद काटे चुप जाएंगे तो कहानी इश्क की अधूरी रह गई मेरी तो हाँ थी सिर्फ तुम्हारी मनजूरी रह गई मगर इस बीच अपनी मनजिल से मत भटकना कभी होसला रखना तुम बुलंद अपनी मनजिल को पाने के लिए चिडिया भी गिरी थी पहली बार आसमा में जाने के लिए थैंक्यू थैंक्यू सो मच्छ बस क्लोजर कर रहा हूँ थोड़ा सा वक्त ओलूँगा अब आगे बढ़ गया हूँ मैं थोड़ा संभल गया हूँ मैं वक्त ने वक्त पर अपना काम किया है एक वक्त था जब हर शाम मैंने तेरा नाम लिया है तो आखरी शेर पेश कर रहा हूँ गौर फरमाईएगा कि अब आगे बढ़ गया हूँ मैं अर्श किया है, तुम्हें देखे एक मुद्दत एक जमाना हो गया, अब तो मैं किसी और का दिवाना हो गया, थैंक्यू सो मज़,